पिछले 13 दिनों में ये 7वां रेल हादसा है। भारतीय रेल की हालत खस्ता है। ये सुरक्षा मानकों, स्टाफ की कमी और सरकारी लापरवाही से जूझ रही है। लेकिन मोदी और उनके मंत्रियों को इससे फर्क नहीं पड़ता। आम जनता रेल हादसों में मरती रहे, मोदी तो अपनी मौज में है।